मदीना मुनव्वरा मेरे आका पहुंचे, हिजरत करके मदीने पहुंचकर सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जो सबसे पहला काम किया वो क्या किया था? वो मस्जिद की तामीर की थी। और वो मस्जिद कैसी शानदार मस्जिद है कि वो इस्लाम की सबसे पहली मस्जिद है। कुरान कहता है ये वो मस्जिद है जिसकी बुनियाद ही तकवा पे रखी गई है। इस मस्जिद की तामीर में सिर्फ सहाबा इकराम ने हिस्सा नहीं लिया, खुद नबी पाक अलैहिस्सलाम अपने सहाबा के साथ पत्थर उठा उठाकर इस मस्जिद की तामीर में हिस्सा मिलाते रहे। और सुभान अल्लाह, उस मस्जिद का नाम क्या है? उस मस्जिद का नाम मस्जिद कुबा है। अल्लाह मुझे और आपको बार बार मदीना मुनव्वरा में उस मुबारक मस्जिद की हाजिरी नसीब फरमाए जिसकी तामीर सरकार